20-30 लाख रुपए लगाकर शादी करना दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम है। भाई एक अच्छा सा हमसफर ढूंढो, उसी शादी के पैसे से देश दुनिया घूमो और अपने आप को खुश रखो, क्योंकि शादी में तुम 300 बारातियों के साथ साथ अपने जहरीले रिश्तेदारों को बुलाओगे, वो उनको तुम कभी जिंदगी में खुश भी नहीं रख सकते हो। वो शादी के मजे भी लेके जाएंगे, तुम्हारी बुराई भी करके जाएंगे, तुम्हारी शादियों में कमियां भी निकाल के जाएंगे, साथ में 101, 251 का लिफाफा भी पकड़ा के जाएंगे मजे लेने के बाद।